हेलो एवरीवन, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल LSR ब्लॉग्स। मैं आज जा रहा हूँ अपने बाइक को सर्विसिंग कराने मुजफ्फरपुर। शिवहर से मुजफ्फरपुर 50 किलोमीटर डिस्टेंस है। वहाँ हम जा रहे हैं अपने बाइक का सर्विसिंग कराने। चलते हैं बाइक पे। अब निकल रहा हूँ घर से। अभी हम लोग जा रहे हैं मुजफ्फरपुर। अभी हम लोग पहुंच चुके हैं कांटी थर्मल पावर मुजफ्फरपुर टू मोतिहारी हाईवे। हमारी राइट साइड ये जो है ये है कांटी थर्मल पावर, जो मुजफ्फरपुर डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। ये जो आप देख रहे हैं अर्जुन फर्नीचर प्राइवेट लिमिटेड, ये बिहार का सबसे बड़ा फर्नीचर का शोरूम है। पहुंच चुका हूँ मुजफ्फरपुर। ये रहा KTM का शोरूम। अपना वर्कशॉप है, चलते हैं वर्कशॉप। यहाँ अपना वर्कशॉप। ये है वर्कशॉप KTM का। अपने गाड़ी का सर्विस चालू है। ये है प्रताप भाई। कॉल भेजना दीजिए फर्स्ट आवर में। भाई देख सकते हो अपने गाड़ी का क्या हाल है। टंकी भी हटा रखा है इन्होंने, पूरे गाड़ी को उधेड़ फुधेड़ दिया है। ओ भाई ये क्या कर रहे हैं आप? ये तो पूरे गाड़ी पे पेट्रोल डाल दिया आप। क्या इरादा है? पेट्रोल डालकर माचिस मारने का है क्या? पूरे गाड़ी पे पेट्रोल डाल दिए इन्होंने। गाड़ी का टंकी लग गया। अब गाड़ी सेट हो रहा है, बहुत जल्द गाड़ी फाइनल हो जाएगा। गाड़ी का काम फाइनल हो गया, अब जाएगा वॉशिंग में। अपनी बाइक कंप्लीट हो गया। अब हम लोग निकल रहे हैं। घर के लिए चल गया सर्विस वर्कशॉप से। अब चलते हैं घर। ये जो है मुजफ्फरपुर और शिवहर का बॉर्डर है। ये है तरियानी बाजार। पहुंच चुका हूँ कुसर। ये है कुसर का हाई स्कूल। अब चलते हैं आगे। कुसर में एक बहुत बड़ा प्राइवेट स्कूल है जो है KNS पब्लिक स्कूल। अब आपको ये दिखेगा KNS पब्लिक स्कूल। ये रहा KNS पब्लिक स्कूल। शिवहर में एंट्री मार चुका हूँ। ये हमारे राइट हैंड में है नवाब हाई स्कूल।
यह है लेफ्ट हैंड में SBI बैंक, इसके नीचे है मारवाड़ी भाषा, ये बहुत अच्छा शाकाहारी खाना खिलाता है। यह है 0 माइल। आज मैं मुजफ्फरपुर बाइक सर्विसिंग करवाने गया था क्योंकि मैं आज आपको निकल रहा हूँ मिनी लद्दाख, जो नेपाल में है, जिसे मुस्तांग बोलते हैं। फाइनली पहुँच गया घर पे।